हाय गाइस। क्या आपको पता है हमारी बॉडी इतनी स्मार्ट है कि उसको कोई भी चीज़ की ज़रूरत हो तो वो अपने आप ही खुद ही फुलफ़िल कर लेती है। और इसका मैं आपको लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ। जब भी हमें कभी सुस्ती महसूस होती है तो हम उबासी लेते हैं, ठीक है, हम जिसे हम यॉर्निंग भी बोलते हैं। बट वो सुस्ती नहीं होती है, वो बॉडी की इनवॉलंटरी रिएक्शन होती है। जब भी हमारी बॉडी को लगता है कि उसके अंदर ऑक्सीजन की कमी पड़ रही है तो वो उबासी के ज़रिए उस नीड को फुलफ़िल कर लेती है। ब्रेन के सेंसरी ऑर्गन्स एक मैसेज सेंड करते हैं जिससे हमें उबासी आती है तो बहुत सारी जो ऑक्सीजन होती है वो लंग्स के अंदर चली जाती है।